दोस्तों, दुबई फार्मेसी नॉलेज के इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे आज एक कप सिरप के बारे में जिसका नाम है लेस जेमिस कप सिरप, जो कि कंप्लीट होम्योपैथिक मेडिसिन है। जो इसको इन्फेंट और चिल्ड्रंस दोनों के अंदर इसको यूज में ले जाती है। जो सिरप है वो ड्राई कप, प्रोडक्टिव कप, इरिटेशनल कप एंड को कप एसोसिएटेड टू ए कोल्ड, इसके अंदर इसको यूज में ली जाती है। और इसकी जो डोजिंग की बात करते हैं अपन, इन्फेंट एंड अंडर 5 ईयर्स जो चिल्ड्रन है उनके अंदर इसको हाफ स्पून टेबल स्पून 2.5 ml 3 to 4 टाइम्स देते हैं। और अबव 5 ईयर्स है वो 5 ml 4 to 5 टाइम इसको देते हैं। ये जो मैन्युफैक्चरिंग है इसकी कनाडा के अंदर है। इसकी जो प्राइस की बात करते हैं 65 UAE दिरहम इसकी प्राइस है। और ये 120 ml कप सिरप है। इसकी ये पैकिंग है, आप देख सकते हो किस तरीके की। अम्बर्ड क्लास, अम्बर्ड कलर इसके अंदर है। और दुबई की जो भी आपको वीडियोस, आपको नॉलेज चाहिए कप सिरप और किसी भी मेडिसिन के बारे में, तो आपको इस चैनल पे फ्रीली अवेलेबल हो जाएगी।